गर्मी का सीज़न आ रहा है, ये वाला प्रोडक्ट तो आपके पास होना ही चाहिए। तो मैंने शॉप्सी से ये वाला प्रोडक्ट ऑर्डर करा। ये वाटर बोतल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी के साथ आया था एंड मुझे एक पीस मात्र 27 रुपीज़ का पड़ा था। हालांकि मार्केट में इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा था। प्राइस शॉप्सी पे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा सेल चला हुआ है, तो आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखना। एंड बात इसकी क्वालिटी की करें तो ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी के साथ आया था। ये लो मटेरियल वाला प्लास्टिक नहीं था, बहुत ही अच्छा प्लास्टिक था एंड इसका वाटर बोतल का शेप भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था। स्पेशली इसका डायमंड वाला कैप इसे और भी ज़्यादा इन्हेंस कर रहा था। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक शेयर